राधे राधे दोस्तों, अभी सुबह सुबह हो रहा है। सुबह के 5:50 हो रहा है। आप लोग वीडियो में बने रहिएगा। हम आ गए हैं फील्ड की तरफ घूमने। ये देख सकते हैं फील्ड तरफ का नज़ारा, ये देख सकते हैं हरा भरा नज़ारा कितना अच्छा लग रहा है। आप लोग सपोर्ट करते रहिए और प्यार देते रहिए। आप लोग को वीडियो कंटिन्यू मिलते रहेगा टाइम बाय टाइम। 7 बजे से 7:30 बजे तक आपको शाम के 7:30 बजे तक वीडियो अपलोड होते रहेगा और उस टाइम अपलोड पब्लिश हो जाएगा। तो आप लोग वीडियो देखते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अच्छा लगेगा तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए।